गाइस अक्सर आपने सुना होगा कि सेना रिटायरमेंट के बाद अपने कुत्तों और घोड़ों को गोली मार देती है। आज हम आपको इस वीडियो में बताएंगे कि आखिर इसमें कितनी सच्चाई है। खैर वीडियो में आगे बढ़ने से पहले चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। इस सेना की ओर से दी गई जानकारी के अनुसार भारतीय सेना रिटायरमेंट होने के बाद कुत्ते को मेरठ और घोड़े को उत्तराखंड के हेमपुर के वृद्धाश्रम में भेज देती है। यहाँ इनका खास ख्याल रखा जाता है और रहने के लिए जगह भी दी जाती है। खैर आपको हमारा वीडियो कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताएं। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।